मीठू खा ली मटर। मिर्ची नहीं खा रहा है, मिर्ची खाओ मिर्ची। तू मटर खा, मटर खाइए। गाइस तो इनको बहुत पसंद है हरी हरी सब्जियां, और सर्दी का टाइम है तो मूंगफली बहुत खाते हैं और मूंगफली पसंद भी बहुत है। और ये देखो मैंने फूल गोभी रखी है, टमाटर रखा है, मूली रखी है, गाजर रखी है, और मिर्ची भी देती हूँ सुबह में। कहते हैं कि मिर्ची से बोलते हैं, तो मैं इनको 2-4 मिर्ची रोज देती हूँ। बोल के दिखाओ मिट्टू, बोल के दिखाओ, बोलो जल्दी, बोलो बोलो जल्दी। मिट्टू बेबी है, मिट्टू बेबी। ओए ऐसे उठाएगा मिर्ची, ओरे मैया, मिर्ची उठा ली, मिट्टू ने तो मिर्ची उठा ली। ये रही, ये खा भाई, खा खा इसको, खा। पानी भी नहीं रखा है, लगेगी तुझे। ये लो, ये लो। वो देखो उधर घुस गई है। बाबू, बाबू। लो, मूली के पत्ते भी खा रहा है। ओ भाई तू कब से खाता है मूली के पत्ते? वो खाती है अमरूद के पत्ते, मूली के पत्ते। तू भी खाता है, तू भी खाता है ये। वो देखो कहाँ जाके मूंगफली खा रही है। इधर देखो, ये सारी बखेर के खा के वो भी आ गई। चौं साफ कर रही है वो, मुंह साफ कर रही है तू। हो गया मुंह साफ, हो गई बेटी मुंह साफ। अब खाएगी पत्ते, मूली के पत्ते खाएगी अब वो। तोती बहुत मूली के पत्ते खाती है, अमरूद के पत्ते मैं इसी के लिए रखती हूँ। अमरूद के पत्ते खाती है, मूली के पत्ते खाती है। ले गई उसकी मूंगफली उठा के।